एक नन्हा सा चूहा और प्यारी सी बिल्ली बहुत अच्छे दोस्त थे। वो रोज साथ खेलते, साथ खाते, खूब मस्ती करते। बिल्ली चूहे का बहुत ख्याल रखती थी और चूहा भी बिल्ली की हर बात मानता था। एक दिन चूहा बीमार पड़ गया। बिल्ली उसके पास बैठी रही, उसे दवाइयाँ दी, दुलार किया, लेकिन चूहा बच न सका। उसके मरते ही बिल्ली का दिल टूट गया। अब वो अकेले खिड़की पर बैठकर आसमान के तारों को देखती रहती और अपने प्यारे दोस्त को याद करके रोती। लेकिन उसके दिल में वो दोस्ती हमेशा जिंदा रही।